फ्लाइट मोड में ये लेना तो नेवाड़ा ने अरिज़ोना की बॉर्डर पे गली लाइन में रन कर देना। बंदगी मेरी जा बेपना वो जो सीन था ना सही जाओ हम आपके देश में कटे वाला अरे पूरा पानी जो डूंगर के बीच में दिख रहा है ना क्लियर नहीं आ रहा है वो बहुत अंधेरा पड़ रहा है। पीछे वो ट्रैफिक भी है उसका एक बार मैंने चिंकी का भी ले लो। चिंकी भाग गई। चिंकी जो थी लड़की दे दो। एरिज़ोना टाइम नहीं आया बेबे सेम ही है डूड फर्क नहीं पड़ जाएगा आधे घंटे का। जो है छुपा है जो तेरी रख नहीं पर्दा कोई मुझसे जा कर ले तुम्हें ये एक दिन का ट्रिप सही है। वो डेमो ले ले जाओ टाइटल मैं चाहूँ तुझको एक दिन का ही है बराबर सिर्फ थोड़ा मेहनत करना है મીર ભાઈ કાલે સવારના આપણે અંદરથી મોટા જોઈ શકીએ એટલે હોટલ બધી આવે એટલે ડઝ મેક ડિફરન્સ કે આપણે રોકાય ને એવી રીતે नहीं ના ડિફરન્સ પડશે બધે બધી નહીં ફરીએ દેખ યાર આપ આવે છે ને બરાબર या ધીરે ધીરે જવા દો लो સેમી अरे वांधो नहीं तो थोड़ी जुगाड़ लगता है સેમી સર્કલ है टेक्नोलॉजी तो देखना यार वो लोग कैसा वो ये करके रखा है होल्ड करके रखा है टेक्नोलॉजी है कार से बांध के उसको ऊपर से ये करके रखा है पकड़ के रखा है सही में जबरदस्त है। ऐसा ही तो वहाँ पे भी कर रहे थे ग्रैंड कैनियन ऐसा ही तो बनाया था वहाँ देखना रोप वोप का कुछ बराबर से देखना दोस्त ये नहीं रोज दिन रात काम चालू रहे देखना चलो आ जाओ दो या आकर जाओ मुझे या नो प्रॉब्लम गो अहेड આપણે ઉપર ચડી આવી લે ને હા आज ऊपर से नीचे देखा दोस्त ये सीन है दोस्त लाइफ टाइम सीन ना होया यार ट्रैफिक जाम हो जा रहा है ना इसलिए गाने का भी गाने के करेंगे वाह सही गुड मास्टर आई ऑलवेज apa yang ada